हेलो दोस्तों, हमारे पास सियाज आए थे। इसके अंदर प्रॉब्लम ये थी, जब भी ये उबड़ खाबड़ रोडों पे जाते थे, मतलब गड्ढे वड्ढे में जाते थे, तो बहुत ज्यादा सस्पेंशन वाइज आवाज आते थे। तो हमने इसे जो खोला, देखिए पूरी हमने चेसी डाउन करी, ये पूरी चेसी डाउन कर दी हमने। लेकिन इसमें हमें कोई सा प्रॉब्लम नहीं है, सिर्फ इसमें मिला प्रॉब्लम ये बुश का। ये देखिए 2 बुश, ये मात्र 200-300 रुपए बुश, और इतनी आवाजें कि पूछे मत। अगर आपकी गाड़ी में भी अगर ये आवाजें आ रही हैं सस्पेंशन वाइज, बहुत ज्यादा गड्ढों में आवाजें आ रही हैं, तो आप ये जंपिंग रोड के जो बुश होते हैं ये चेक कराइए। ये सबसे ज्यादा मारुति गाड़ियों में यही खराब होते हैं। वीडियो अच्छी लगी हो तो फॉलो करें, सब्सक्राइब करें।